ये है एक सोप डिस्पेंसिंग पाम ब्रश विद स्टोरेज, जिसमें आप ऊपर से लिक्विड सोल्यूशन डालो, ढक्कन बंद करो, उसके बाद बर्तन आप बहुत इजीली आप क्लीन कर सकते हो। इट्स वेरी कन्वीनियंट टू यूज। आप सिंक भी साफ कर सकते हो। कंफर्टेबल ग्रिप है, रिप्लेसेबल हेड है, इजी टू क्लीन। अब ये प्रोडक्ट आपको Amazon पे बेचना चाहिए कि नहीं, मैं इसका रिसर्च और सेल्स डेटा दोनों रिवील करने जा रहा हूं, तो वॉच द वीडियो टिल द एंड। रिसर्च करने के लिए सबसे पहले तो यही प्रोडक्ट लोकेट कर लो Amazon.com पे। जैसे मैंने ढूंढा, $14.99 का सेल हो रहा था और महीने की $42,000 की सेल कर रहा था। 40 लाख रुपए, अप्रोक्सीमेटली सेलिंग मोर देन 2,800 यूनिट्स अ मंथ। अगले स्टेप में हमने हीलियम 10 का एक्सरे टूल का इस्तेमाल करा। $1.1 मिलियन का मुझे मार्केट साइज दिखा, विच वॉज वेरी फैसिनेटिंग। फिर जंगल स्काउट के टूल पे गए अपॉर्चुनिटी ढूंढने के लिए सोप डिस्पेंसिंग पाम ब्रश की, तो 8 का स्कोर मुझे दिखा। हाई डिमांड विद लो कंपटीशन। आपको आज का रिसर्च और सेल्स डेटा डायरेक्ट डीएम में चाहिए तो कमेंट कर देना ब्रश। एंड आपको स्टेप बाय स्टेप Amazon सेलिंग जर्नी के बारे में जानना है तो गो टू द लिंक इन बायो एंड रजिस्टर फॉर माय लाइव वेबिनार एवरी सैटरडे। चीयर्स।